तो जनरली कहा जाता है कि राम नाम के पत्थर फेंक दिए और वो राम नाम के पत्थर तैर गए. इट्स नॉट लाइक दैट. इट्स अ प्रॉपर ब्रिज बिल्डिंग इंजीनियरिंग एक्सरसाइज इन रामायण. स्पेशली यंगस्टर्स हु बिलीव इन साइंस वगैरह, उनको लगता है यार ये क्या है, ये तो झूठी होगा. एक्चुअली इतिहास में ये सारे मिथ्स हैं ही नहीं. इट्स मोर प्रैक्टिकल देन व्हाट वी थिंक इट इज, राइट. वरुण देव बताते हैं कि यार आई विल गिव यू स्पेस, बट आपको ब्रिज बनाना पड़ेगा. और ब्रिज कौन बनाए? तो वो कहते हैं कि आप में ही एक है जो जानता है ये, क्योंकि वो विश्वकर्मा का औरस पुत्र है. और वो जब कहते हैं तब नल कहता है अरे हाँ, आई थिंक मैं कर सकता हूँ ये काम.